जी बम्पर निकाला हुआ है। ये इसकी फ्रंट बॉडी की नई स्टाइल की है, नए स्टाइल की। वो लिजाया हो जाएगी अभी लगी वो हुई है। बेकार हो गई है। बैक बम्पर चेंज होगा। इसके काफी गली में खड़ी की है ना, देखें बच्चों ने लकीरें मार मार के ना इसकी क्या हालत कर दी है बॉनेट की। बिल्कुल ये देखें सारा, तो दिखाता हूँ करीब से। ये देखें जी क्या इसकी बम्पर के बॉनेट की सारी हालत की है बच्चों ने। तो सही है जी। ये बैक बम्पर चेंज होगा। बैग चेंज ना करो ना यार, महंगा नहीं आएगा नहीं बम्पर। नहीं, बैक चेंज होगा। बॉडी की फाइबर की लगी है, इसमें हम प्लास्टिक की लगाएंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद आसिम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो काफ़ी दिनों से मैं बिजी था और गाड़ी को बिल्कुल भी मैं तवज्जो नहीं दे रहा था, जिसके नतीजे में मैं आपको उसकी हालत दिखाता हूँ क्या हालत हो गई थी कुछ मतलब एक मंथ के अंदर। ये देखें ये इसका बम्पर वगैरह सब टूट गया था और लग भी गई थी मेरे से। कुछ जो पिछले कुछ दिनों में काफ़ी इसके ऊपर ट्रैवल किया है मैंने, काफ़ी लॉन्ग ट्रैवल किए हैं तो, और तवज्जो बिल्कुल नहीं थी, जिसके नतीजे में सारा ख़राब हो गया। ये देखिए पहले मैं आपको इसकी कंडीशन दिखा दूं, क्या इसकी बुरी कंडीशन हुई हुई है। ये देखें जी ये सारी यहाँ से ये बम्पर वगैरह सब उसके ख़राब हुए हैं। ये देखें सारा रंग शंग सा ख़राब है। ये इसकी हालत हुई हुई है जी। तो कंडीशन आप देख चुके हैं इसकी, काफ़ी बुरी थी। तो आज मैं आ गया हूँ सलमान के पास, जो मेरी गाड़ी की सारी मॉडिफिकेशन करता है और सारे इसके मेंटेनेंस करता है। तो ये भी काफ़ी दिनों से बुला रहा था, तो आज मैं मिलवाता हूँ आपको सलमान से। फ़ायदा होने वाला है वीडियो को एंड तक देखें। जो लोग गाड़ी रखते हैं और जाहिर सी बात है गाड़ी रखी है तो गाड़ी के बम्पर, आपको पता सबसे नाजुक गाड़ी के बम्पर होते हैं और वो कुछ टाइम बाद मेंटेनेंस और रिपेयरिंग मांगते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखें। चैनल पे नए हैं, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो मैं आपको मिलवाता हूँ सलमान से, जो ये बम्पर्स वगैरह का काम करता है, लाइट्स और बम्पर्स का। तो काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। तो चलते हैं, इससे मिलते हैं चल के। अस्सलाम वालेकुम सलमान भाई, वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक। सलमान भाई गाड़ी ले आऊँ यार, तो गाड़ी की काफ़ी बुरी हालत हो रही है। आप देख तो लिया आपने, बम्पर शम्पर सब टूटे हुए हैं, लाइट्स वगैरह सारी ख़राब हुई हुई हैं। तो इसको रेडी कर रहे हैं। ठीक है, हो जाएगा। फ्रंट बम्पर ये चेंज कर रहे हैं। अच्छा ये निकाल के रखा हुआ है। ये देखें जी बम्पर निकाला हुआ है। ये इसकी बॉडी फ्रंट किट बॉडी की नई स्टाइल की है, नए स्टाइल की। वो लिजाया हो जाएगी अभी लगी वो हुई है। बेकार हो गई है। बैक तो बम्पर चेंज होगा। ठीक है, अभी एक बॉडी किट लगी हुई है रिबर्थ की जो आती है, तो वो जाहिर सी बात है बम्पर सारा टूट गया। वो जब वो उतारेंगे तो हमें नया लगाना पड़ेगा सब कुछ। तो ये सलमान ने निकाल के रखा है बम्पर रिबर्थ का, और साथ बॉडी किट अलग से किसी फाइबर से बनी हुई है। जी फाइबर ग्लास है। ठीक है फाइबर ग्लास है जी। और इसके अलावा वो और क्या करेंगे जी? बैक बम्पर चेंज करेंगे, जरा बॉडी की बताओ, इधर प्लास्टिक आओ की। ना, जरा दिखो, चेक कराता हूँ यार आपको। तो देखो एक तो बम्पर हो गया, इससे सही करना है, ये बिल्कुल नया लगाना है, ठीक है ना। जी उसके बाद लाइट्स भी देखो, लाइट बहुत ब्लर हो रही है, वॉश करानी है इसको, बिल्कुल ओके करानी है। ठीक है। और ये जैसे ये चीजें निकली हुई, ये छोटी छोटी चीजें ना जो, ये रैप होगा, इसको नहीं पेंट कराएं, रैप कराएं ग्लॉसी ब्लैक में होगा। हैं? ग्लॉसी ब्लैक। ग्लॉसी ब्लैक में। यार ये कह रहा है कि ना इसकी काफी गली में खड़ी की है ना, देखें बच्चों ने लकीरें मार मार के ना इसकी क्या हालत कर दी है बॉनेट की। बिल्कुल ये देखें सारा, तो दिखाता हूँ करीब से। ये देखें जी क्या इसकी बम्पर के बॉनेट की सारी हालत की है बच्चों ने। तो मैं से मशवरा लिया, मैंने कहा इसको पेंट कराएं या इसको रैप करा लें। तो रैप सही रहेगा? जी जी, रैप ठीक रहेगा। पक्की बात है। पक्की बात। और ये तो नहीं हुआ बच्चे लकीरें मारे सारी फट जाए? नहीं फटेगा। और क्या करना है? इधर आओ ना, ये देखो क्या ये बुरी कटिंग हालत क्रीम है। होगी, कटिंग क्रीम वगैरह सारी कलमेशन करके। में लगेगी। सही है जी। ये बैक बम्पर चेंज होगा। बैग चेंज ना करो ना यार, महंगा नहीं आएगा नहीं नहीं, बम्पर। बैक चेंज होगा। बॉडी की फाइबर की लगी है, इसमें हम प्लास्टिक की लगाएंगे। प्लास्टिक के लगाओगे? ठीक है जी। ये बम्पर इसका काफ़ी नाजुक है, अभी देख मैं आपको दिखाता हूँ करीब से। ये रंग सारा उसका फट रहा है और कुछ ही दिन में अगर हल्की सी भी इसको लगी तो टूट जाएगा सारा ये। तो सलमान कितना टाइम लग जाएगा इस पे? ये इंशाल्लाह ताला कल आपको मिल जाएगी। कल मिल जाएगी, फुल रेडी हो जाएगी? फुल रेडी कल मिल जाएगी। कंडीशन इसकी हो जाएगी बिल्कुल जी जी, ज़बरदस्त? 0/0 हो जाएगी। 0/0 हो जाएगी? पक्की बात है। जी और जी। खर्चा कितने का आ जाएगा? खर्चा बताने वाला बता। नहीं है। खर्चा खर्चा इसको मैं देना कोई नहीं, अगर इसकी वीडियो वायरल होगी तो ठीक है ना। ठीक है। तो और क्या होता है सलमान में, जरा एक वो बताओ यार। कल्टस भी आई हुई है। आपके पास क्या क्या होता है कि क्यों, कौन सी गाड़ियों का करते हो बम्पर हर वगैरह आप? गाड़ी का होता है। हर गाड़ी का? अब ये सिविक है,
ये बॉडी किट्स हैं, ये आप चेंज करेंगे। ये खुद मैन्युफैक्चर करते हो? जी जी, ये खुद बनाई है। ये खुद बनाते ये हैं जी। सिविक 17 की है, अब इसके ऊपर लगेगी। ये वो बॉडी किट्स काफी हैं, खराब हो गया, ठीक है तो हमने इसको अब ये इस पे इंस्टॉल करना है। ठीक एक है। ये कल्टस है ये हमारे पास, अच्छा, इसको भी रेडी करोगे? इसकी तो यार पहले मेरी गाड़ी करना है, उसके बाद ये करनी है। पहले आपकी होगी ना। ओहो, देखना गिर न जाए। अच्छा, ये क्या पड़ा हुआ है यार? ये डाइये पर ये हर गाड़ी की, डाई मतलब इसके अंदर भी डाल के बनाते हो? इसके अंदर हम बना के लगाते हैं। ये जी, अगर आप गाड़ी के जो लोग शौकीन है मॉडिफाई वगैरह कराने के, तो बॉडी किट्स के लिए इसके पास आए, और पूरे पाकिस्तान में बेचते भी हैं। जी जी, ये अगर आप कहीं से भी देख रहे हैं पाकिस्तान में बैठे हुए, तो ये डिलीवरी भी करते हैं। जहाँ पर आप एड्रेस देंगे वहां पर आपको मिल जाएगी बॉडी किट, हर गाड़ी की खुद मैन्युफैक्चर करते हैं, प्लास्टिक में भी और फाइबर में भी। ये देखें, बाकी ये भी किट्स पड़ी हुई हैं बॉडी की, या बनाते हैं इसके अंदर। ये समझ बॉन्ड से बनता है। ये fiber glass है, fiber मटेरियल glass चेक कराना जरा, ये मटेरियल क्या होता है? ये देखें, ये सोल्यूशन है, ये फाइबर ग्लास का है। ये देखें फाइबर ग्लास का, ये लगता है इसके बीच में, ये कपड़ा लगता है, ये डालते हैं, ठीक है। पाउडर वाला हमारा काम नहीं, हमारा कपड़े वाला काम है। कपड़ा समझ नहीं आएगा ना लोगों को। ये चीज है, ये चीज ये होता क्या वैसे? ये मैट है। अक्सर का जो पेशावर लोग आगे पीछे काम करते हैं ना, हाँ, तो वो पाउडर में तैयार हुआ आता है, सही है। तो हम ज्यादा इसमें कपड़ा लगाते हैं। तो इसकी सही अच्छी क्वालिटी होती है। बेफिक्र हो जाए। तो ये इसके पास हमने आज दी है गाड़ी, काफी हालत बुरी, रिपेयरिंग करेगा, बम्पर वगैरह का नए लगा रहे हैं, सारे बम्पर लगा रहे हैं हम, और बॉडी किट भी सारी नई लगा रहे हैं। तो सलमान भाई, इसके अलावा और क्या काम करते हो यार आप? हमारा लाइटर वॉश का भी काम है, रिपेयरिंग का भी काम है। ठीक है, बम्पर रिपेयरिंग, स्पेयरिंग, हर किस्म की अल्ट्रेशन का काम कर लेते हैं। ठीक है, लाइटर वॉश का भी काम हमारा अपना है। जबरदस्त। उसके बाद ये हमारे पास कल्टस है, ये इसकी डेंटिंग पेंटिंग ऑल ओवर सारा काम होता है। ठीक है जी। ये जी, हम इसके पास 5 साल से इसके पास काम करा रहे हैं गाड़ी का, और जो भी गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हम लेते हैं, सबसे पहले इसके पास हम लेके आते हैं शॉप के ऊपर, और जितनी मॉडिफिकेशन होती है वो करता है। आप इसकी सेहत पे ना चाहिएगा, क्योंकि ये जितनी इसकी सेहत है, ये 10 बंदों जितना काम करता है। और जबरदस्त बात यह है, बॉडी किट्स का जो स्पेशली काम है ना, वो अपने हाथ से खुद करता है। और इसे माशाल्लाह, इसका छोटा सा सेटअप था जब हम आए थे, लेकिन अब इसे 2 शॉप्स बना लिए। नेशनल मार्केट, जब आप चांदनी चौक पर आते हैं, वहाँ नेशनल मार्केट है, वहाँ पर, और काफ़ी माशाल्लाह काम अच्छा कर रहा है, और काफ़ी अच्छा रिस्पांस आ रहा है। तो सलमान भाई, जो भी मेरे अब लोग आएंगे, आपने उनको डिस्काउंट देना है अच्छा, और जो लोग वीडियो दिखा कर आएंगे उनको तो डिस्काउंट होने वाला है, और जो नाम बताएंगे, तस्वीर दिखाएंगे, उसका स्पेशल डिस्काउंट करना है। ठीक हो गया जी, मिलेगा मिलेगा। ठीक होगा, ठीक है जी। चलें, अब चलते हैं, क्योंकि अफ्तारी का टाइम होने वाला है, और कल आके इसे गाड़ी लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं गाड़ी की क्या अभी की कंडीशन मैंने आपको दिखा दी है। और फिर उसके बाद देखते हैं। यार सलमान, अगर गाड़ी अच्छी ना हुई ना, लोगों ने यहाँ जूते मारने मुझे, वो कहेंगे भाई किसके पास ले गया गाड़ी। तो गाड़ी जबरदस्त, मिल के खाएंगे ना जूते सारे, मिल के नहीं खाना ना जी, देखो जबरदस्त करनी है गाड़ी। ओके, ठीक है ना, हो जाएगी, हो जाएगी। बेफिक्र हो जाओ। ठीक है जी, चलें, अब कल आते हैं हम, और देखते हैं फिर क्या गाड़ी कंडीशन बनाता ही है, और फिर आपको दिखाता हूँ उसका, जब ये बिल्कुल रेडी कर देगा, तो कल वीडियो में एक और दूसरी लगाएंगे, जिसमें हम इसके पूरा रिव्यू देंगे। ये इसकी अभी हालत हुई भी है, अब कल देखेंगे कि ये कल कितनी अच्छी कंडीशन कर रहता है। तो अब इसके पास गाड़ी छोड़ दी, अब कल आके हम लेंगे गाड़ी, और फिर हम आपका इसका आफ्टर बिफोर चेक कराएंगे। और इसकी दुकान की लोकेशन बताओ यार, किधर है दुकान की लोकेशन? नेशनल मार्केट, नेशनल मार्केट के पास। नेशनल मार्केट में आप आएंगे ना, तो सालानी एक वो ट्रस्ट है, उसके साथ ही गली के अंदर है सलमान बॉडी किट्स, तो इसके पास आप आएँ, बम्पर का काम कराएं, और काफ़ी अच्छा काम कर रहा था। तो कल के वीडियो में आपको दिखाएंगे इसकी कंडीशन। ओके, अल्लाह हाफिज़।